बाद एकेडमिक यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जैसे आप सभी जान रहे हैं कि ये देखिए इलाहाबाद सेकंड स्टेप के लिए टाइपिंग टेस्ट ग्रुप सी वालों के लिए टाइपिंग टेस्ट डेट आ गई है, जो 5 मार्च को है। और स्टोनो के लिए है 6 मार्च को है। और ग्रुप डी वालों के लिए तो जान रहे हैं सेकंड स्टेप में एग्ज़ाम है जो 9 मार्च को है। शिफ्ट 8 बजे से, सेकेंड 11 बजे से, थर्ड शिफ्ट 2 बजे से, फोर्थ शिफ्ट 5 बजे से है। और जो 5 मार्च को है ये आप सभी देख सकते हैं। और आप सभी जान ही रहे हैं कि टाइपिंग में फ़िलहाल ग्रुप सी वालों के लिए टाइपिंग में टाइपिंग हिंदी की टाइपिंग में आप सभी को 25 वर्ड प्रति मिनट होना चाहिए। ये 25 मार्क्स का होगा। और इंग्लिश की टाइपिंग के लिए इंग्लिश की टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड होनी चाहिए पर मिनट। ये भी 25 मार्क्स का होगा। टोटल आपका टाइपिंग टेस्ट। चलिए देखते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट को टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए क्या क्या मांग रहा है। ये आप सभी यहाँ तो सरकारी रिजल्ट को जान ही रहे हैं। यहाँ आप क्लिक करेंगे, उसके बाद ये ग्रुप सी पर क्लिक करेंगे, खुल गया है। यहाँ पर देखिए ये खुल गया है। आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डाल सकते हैं। एप्लीकेशन नंबर नहीं डालना है तो आप यहाँ ईमेल आईडी डाल दीजिए। ईमेल आईडी के बाद डेट ऑफ बर्थ, मंथ, ईयर डालिए। मंथ ईयर और ये कैप्चा कोड डालकर सबमिट कर दिया, आपका एडमिट कार्ड खुल जाएगा।